كسر من دول جنت كان بس دارينا دارينا من دارك Okay, before we begin our new lecture on the design of reinforced concrete columns, if you have any questions in the previous lecture, you can ask your questions, please. Any question? Okay, if there are no questions, then let's start the today's lecture on the design of reinforced concrete columns. This presentation has been organized in such a manner that a general introduction to the topic has been given in the beginning, and the remaining portion has been divided into two parts. In part one, the design of concentrically loaded columns, whose design is relatively easier. And in part two, the design of eccentrically loaded columns has been discussed, whose design is relatively difficult. Okay, so there are general introduction, and then design of RC columns in part one, design of RC columns in part two will be discussed in the next. Part two, eccentrically loaded columns with mechanics, interaction diagram, use of design aids, examples, and development of interaction diagram, and so on. Objectives of the lecture are that students will be able to explain the importance of longitudinal lateral reinforcement in RC columns, develop interaction diagrams for rectangular RC columns, and design uniaxially eccentric loaded RC columns. You know that columns are defined as members that carry loads chiefly in compression and are therefore referred to as compression members. ठीक है ना, कॉलम तो आप लोग समझते हैं, वर्टिकल मेंबर्स होते हैं, वर्टिकल मेंबर्स इन रीइंफोर्स्ड कंक्रीट स्ट्रक्चर्स दे आर कॉल्ड एज कॉलम्स। क्योंकि ज्यादातर उन पर लोड कंप्रेशन में होता है, तो इसलिए इसको कंप्रेशन मेंबर्स भी कहते हैं। हाउएवर, कॉलम्स वुड जनरली कैरी बेंडिंग मोमेंट्स एज वेल अबाउट वन और बोथ एक्सिस ऑफ द क्रॉस सेक्शन। द बेंडिंग एक्शन मे प्रोड्यूस टेंसाइल फोर्स ओवर पार्ट ऑफ द क्रॉस सेक्शन। वर्टिकल मेंबर जब उस पर बिल्कुल कॉन्सेंट्रिकल लोडेड बैलेंस लोड हो, तो उसके ऊपर सारे का सारा लोड उसके संट्रैक्ट में से गुजर जाएगा, ठीक है, विद नो अनबैलेंस लोड। लेकिन अगर अनबैलेंस लोड हो, तो अनबैलेंस लोड के उस पर बेंडिंग मोमेंट आ जाएगा। तो एक्सियल लोड फिर भी है, बट एक्सियल लोड विल बी कपल्ड विद बेंडिंग मोमेंट। अब उसमें एक एक्सिस ये है कि अगर उसकी ज्योमेट्रिक एक्सिस आप एक को एक्स वाई कहें, दूसरे को वाई कहें, और सिर्फ एक डायरेक्शन में अनबैलेंस लोड हो, तो एक डायरेक्शन बेंडिंग मोमेंट आएगा। लेकिन अगर दोनों डायरेक्शन में, जैसे कैंटिलीवर है, कैंटिलीवर इस तरह से भी निकला है और ऐसे भी निकला हुआ है, तो ये बेंडिंग मोमेंट अबाउट एक्स एक्सिस भी होगा, अबाउट वाई एक्सिस भी होगा। जब इसमें सिर्फ एक एक्सिस पर बेंडिंग मोमेंट होगा, इसको यू एक्सियल बेंडिंग, और अगर दोनों एक्सिस पर होगा, तो उसको वाई एक्सियल बेंडिंग। दोनों का डिजाइन डिफरेंट, ठीक है जी। इसमें बुनियादी जो कंसेप्ट है, तो एक्सियल लोड अगर हो, यानी एक कॉलम है जिसके ऊपर बिल्कुल एक पेड आपने बनाया हुआ है, और पेड हाफ कैंटिलीवर इधर है, हाफ कैंटिलीवर इधर है, हाफ इधर है, हाफ इधर, तो इट्स परफेक्टली कंसेंट्रिकली लोडेड कॉलम्स। लेकिन अगर एक साइड पे आप कोई रेत की बोरियां वगैरह कुछ रख दें, तो इट विल प्रोड्यूस सम एक्सेंट्रिसिटी, या बेंडिंग मोमेंट प्रोड्यूस कर देगा, अनबैलेंस्ड बेंडिंग मोमेंट। इस तरह फ्रेम स्ट्रक्चर में भी जो कॉलम्स होते हैं, तो आमतौर पर जो सेंटर ऑफ द बिल्डिंग कॉलम्स होते हैं, वो आमतौर पर कंसेंट्रिकली लोडेड कॉलम्स के तौर पर कंसिडर किए, ऑल्दो देयर विल बी सम bending moments because of the live load disturbance. Because dead load can be perfectly balanced, but live load cannot be perfectly balanced. It is quite possible that one part or one room of the building is loaded and the other is unloaded. So the loaded part of the live load will produce some unbalanced bending moments, and thereby making the column as uniaxial or biaxial columns. But generally speaking, the centrally loaded columns can be considered as concentrically loaded columns in a building. Okay? And live load will produce some unbalanced bending moments. And then an edge column, not a corner column. An edge column are the columns at the end of the building. For example, this is a hall. So all the columns on this edge will be called as edge columns. This will be called as corner column. This is a corner column. This is an edge column, edge column, edge column, edge column. And then the centrally loaded column here. So these are centrally loaded columns,
These are edge columns and these are tandem columns. Let's say there is no live load on the roof. There is no live load on the roof. Then these centrally loaded, symmetrically loaded central columns can be considered as concentrically loaded columns with no bending moments. Although, for practical reason, we never design our column as concentrically loaded column because there will be always some live load. However, this bending moment will be less than the edge column because the edge column is fairly unbalanced due to dead load as well as due to live load. There is no balance on this side. There is no load on the other side of the column. So when the load is only on one side of the column, so this will produce unbalanced bending moment. The bending must be resisted by the column. The bending must be resisted by the columns. And in the concentrically loaded column, the bending will be resisted by other beam, other part of the side. This bending moment will be balanced by this bending moment, leaving no bending moment to the column. There will be zero bending moment. However, in edge columns, when there is slab only on one side of the column and there is no slab on the other side of the column, then it will produce unbalanced bending moment. This bending moment, which has been produced by the beam or slab, must be resisted by the column itself because there is no extension of the slab on the other side to balance the bending moment. If the distances between the edge column are same, then the bending moment along this direction will be there, and on the for example, this edge direction. But along the y direction, there will be balanced. Along this direction will be balanced because the distance between this column and this column, which is same distance, so in this direction, there will be no bending moment. Or there will be less bending moment, to be exact. However, in a Carter column is a pure case of biaxial bending. Because in the Carter column, this bending moment will produce in this direction, as well as bending moment in this direction. So a Carter column will be invariably subjected to biaxial bending moments. An edge column will be subjected to uniaxial bending moments. And a centrally loaded column will be subjected to concentric load only with very small or negligible bending moments along both the axes of the column, depending on the situation. If it is perfectly symmetrically loaded, then the bending moment will be very small. However, if the column is not symmetrically loaded, unsymmetrically loaded, then there will be bending moments along one or both axes. So these are three types of columns depending on the action that they will resist. Sir, I can explain three of them. The Carter column bar can be executed. For this which you can say, unlike the edge columns, two sides, they bend on that. And then three of them. This is a column, unlike the two sides. Inward, and this will be concave outside. So outside concave means tensile stress will be in the outside part of the column. And similarly, now if there is bending moments on this side as well, so this will be concave outside on this side, outside but this side. Okay, so there will be bending moments at tensile stresses in this part of the column. If it is a rectangular column or a square column, so on this side of the column and this side of the column will be tensile stress. Because the bending is like this, so curvature will be like this. And the curvature will be like this. So tensile stress in this direction, tensile stress in this direction. And in edge column, the tensile stress will be only on one side of the column, outside. Okay? So although the columns are called as compression members, as I said in this explanation, that there will be always some tensile stress in the column depending on the situation. The main reinforcement in the column shall be longitudinal, because if the column curvature is along the height of the column, so the reinforcement must be placed along the
height of the column, lambda height of the column. Okay, the report must be placed like this. On outside, the inner side we'll discuss later. Theoretically speaking, the reinforcement should be placed on outside of the column. If we apply the concept of beams, because the tensile stress and concave outside. So this concave outside means tensile stress is on the outside of the column. So theoretically speaking, this reinforcement should be placed on the outside edge of the column. In a cage column, in a corner column, it should be placed on both and two sides, which are the outside edges of the column, but not on either side. But this will never happen. Practically, you will see the design of columns. Why it's not possible? Okay, so longitudinal reinforcement is provided to take care of these bending moments. And the axial load, for example, if the axial load is very large, axial load, then the column, the concrete in the column along with the reinforcement will be resistance. So maybe the reinforcement is needed just to resist the axial load if the load is very high. And then you can also see lateral reinforcement, which is produced, which is provided for shear, lateral reinforcement. Okay. The lateral ties are bars arranged in a square, rectangular, circular pattern. They are provided to resist buckling, to hold the main bar. This is not the buckling of the vertical buckling of columns, which is. Concept is related with long columns. It's not talking about it. The buckling of the enforcing bar. The buckling of the enforcing bar. When a column fails, concrete will crush. When concrete crushes, the bond between steel and the bond between steel and concrete will end, and there will be no bonding between steel and concrete. After this debonding between steel and concrete, it is possible that the steel bar bulge out or not. So this bulging or buckling out of the steel bars will be resisted by the lateral ties. The continuous spiral can also be provided. They will retain concrete, thus increasing the load carrying capacity. आप लोगों ने आम तौर पे देखा होगा कि आज जब उधर उठाता है तो कैसे कमर बांध। तो कमर बांधना जो है, this is lateral tie, is provided to the car. ताकि उसको lateral use में जो concrete है ना, concrete को confined कर देता है। आप लोगों ने अगर कहीं भी कन्फाइंड कंक्रीट पे टेस्ट किया हो, आप एक सिलेंडर उठाएं और सिलेंडर को आप अनकन्फाइंड स्टेट में टेस्ट करें, अनकन्फाइंड में सिलेंडर डायरेक्ट कंप्रेशन में आप सिलेंडर को टेस्ट करें और फिर आप उसको कन्फाइंड करें किसी मटेरियल से, कन्फाइंड करें उसको, उसके लिए कोई हाई स्ट्रेंथ सिंपैथिक कार्बन फाइबर रिइंफोर्स पॉलीमर से रैपिंग में चालू होती है, उसकी शीट होती है, उसको रैप कर दीजिए ग्लू, एंड व्हेन यू टेस्ट इट आपको 3000 पीस या 4 या 5 डिग्री का फायदा नहीं है, छूट नहीं है, क्योंकि कंक्रीट फेल होता है, जबकि बल डाउन होता है तो फायदा नहीं है। तो अगर उसको आप कम करके कंफाइन कर दें इसको, तो फिर उस कंक्रीट की एक्चुअल मटेरियल डिप्रेशन होगी, जबकि दूसरे केस में सिर्फ मटेरियल बल डाउन हो जाता है, यानी पार्टिकल्स क्रशिंग नहीं होती है। पहले केस में पार्टिकल क्रशिंग नहीं होती, कंक्रीट तो क्रश होता है लेकिन इसका मतलब मटेरियल क्रशिंग नहीं है। सेम पार्टिकल या एग्रीगेट जो है वो क्रश नहीं होते हैं, बल्कि बांध फूट जाता है पॉइजन इफेक्ट में। अगर आप उसको कन्फाइन कर देंगे तो हो सकता है फिर एग्रीगेट और सेम का क्रश होना जो है उसकी काफी स्ट्रेंथ। तो इस यही कन्फाइनमेंट इज प्रोड्यूस बाय दिस लेटरल टाइप। ओके, टाइप्स ऑफ इनफोर्स कंक्रीट कॉलम्स अकॉर्डिंग टू द लेटरल रीइंफोर्समेंट। लेटरल रीइंफोर्समेंट कैन बी प्रोवाइडेड इन टू वेज। One is in the form of stirrups, ties, which were called as stirrups in beams. ये इसमें आप देख सकते हैं, ये एक टाई है जो कि कॉलम में प्रोवाइडेड है और इसमें इंडिविजुअल बार्स है, एक बार से टाई बनाते हैं और उसको अपने अपनी जगह पर प्रोवाइड करते हैं। लेकिन स्पाइरल एक विद वन बार प्रोड्यूस स्पाइरल लाइक दिस, वन बार एक बार से आप उसको स्पीड मूव अराउंड द कार, इट इज कॉल्ड रिपोर्ट टू जंक्शन बार, इट इज 6 एंड कंटिन्यू स्पाइरल। ये है कि जिस तरह की स्प्रिंग होता है, स्प्रिंग तो स्प्रिंग की तरह उस पे से लपेट देते विद ए मशीन और मैनुअली,
इसमें ये दो किस्म के कॉलम थे डिपेंडिंग ऑन द लेटरल टाइप्स, एक एक्शन पे डिपेंडेंट थे कि कौन सा एक्शन है, दो तीन टाइप्स कंसेंट्रेटिव लोडेड है जो एक्सियल कॉलम है और बाई एक्सियल कॉलम है। अब लेटरल टाइप्स अकॉर्डिंग टू लेटरल टाइप्स देयर आर टू टाइप्स, एक टाइप कॉलम है जिसमें आप एक टाइप प्रोवाइड करते हैं लेकिन कंटीन्यूअस नहीं होता, एक एक पार्ट होता है और एक स्पाइरल होता है, बट इट हैज नथिंग टू डू विद द शेप ऑफ द कॉलम। शेप ऑफ द कॉलम में सर्कुलर कॉलम है, बहुत लोग कहते हैं कि सर्कुलर कॉलम हमेशा स्पाइरल होता है, नो दिस इज नॉट करेक्ट। सर्कुलर कॉलम भी के बाद सर्कुलर टाइप प्रोवाइड कर देते हैं ना मुख्तलिफ जगहों पर, इट इज अ टाइप कॉलम, इट इज अ टाइप कॉलम। लेकिन अगर आप स्पाइरल स्क्वायर कॉलम में भी प्रोड्यूस करें तो वो स्पाइरल कॉलम बन जाए, लेकिन रेक्टेंगुलर या स्क्वायर कॉलम में स्पाइरल प्रोवाइड करना मुश्किल होता है, क्योंकि उसके कोने जो शार्प होते हैं उसमें स्पाइरल बाहरी तरफ निकल आए, लेकिन सर्कुलर बड़ा आसान है। तो जनरली सर्कुलर कॉलम टाइप बी होते हैं लेकिन स्पाइरल बी हो सकते हैं, बस समझ रहे आप, स्पाइरल बी होते हैं। और आमतौर पर जो हमारे रिइंफोर्स कंक्रीट कॉलम्स हम प्रोवाइड करते हैं इन फ्रेम स्ट्रक्चर, तो वो हम टाइप कॉलम के प्रोवाइड करते हैं, लेकिन स्पाइरल्स वगैरह फिजिक्स में वो स्पाइरल। स्पाइरल कॉलम की एफिशिएंसी टू द लेटरल लोड इफेक्ट या बल इफेक्ट काफी अच्छी होती है, क्योंकि वो एक बार होता है स्पाइरल इफेक्ट, प्लस इसकी वजह से स्पाइरल का जो सेफ्टी फैक्टर है वो टाइट कॉलम से कम सेफ्टी फैक्टर। हाँ टाइट कॉलम इस्तेमाल करते हैं। ओके एज आई सेड अर्लियर टाइप ऑफ रिइंफोर्स्ड कंक्रीट अकॉर्डिंग टू लोडिंग देयर आर axially loaded column which are called concentrically loaded column and eccentrically which can be further subdivided into uniaxial eccentric and biaxial eccentric. theek hai acha aap isme figure mein agar aap dekhe axially loaded column to load is perfectly balanced it is passing through the centroid theek hai aur eccentrically loaded column mein chahe x side pe ya y side pe उसका एक्शन इस तरह होगा कि कॉलम है इस तरह से अगर उसको बेंडिंग मूवमेंट इस तरह है ना तो m को आप लिख सकते हैं m p इनटू लीवर आर्म आप लिख सकते हैं या p का, तो इसका मतलब है कि जो लोड इस पे उसके ऊपर अप्लाई हो रहा है या जो लोड उधर से आ रहा है वो लोड इसके बिल्कुल एक्सियल यूनिट एक्सिस पे चली गई जा रहा है बल्कि थोड़ा सा एक्सेंट्रिसिटी पे, उस p का t को हम बेंडिंग मूवमेंट कहते हैं, m का p का t एक्सेंट्रिसिटी। Then types of reinforced concrete column according to slenderness. You would have studied these. There are two types of columns: short columns, slender columns. Okay. Yeah. Intermediate columns bhi hote hain, lekin hamare reinforced concrete column mein slender column itne zyada mein nahi hote kyunki hamare column ka size acha khasa hota hai as compared to steel columns. The failure in such columns, so in short columns, if a column is short columns, we are not going into the detail of the difference to show you the difference between short and slender. Normally you can do it. So, lecture may have been for a part of the day. Short columns are those columns in which failure occurs due to failure of material. Material is mein failure hota. Jabki slender column mein material fail nahi hota, balki us mein stability failure hota. Stability failure. Lateral deflection jisko buckling kehte hain. Aur lateral deflection aur buckling jo hai, wo center of the column, mid height pe. Mid height pe pata hota hai. Jab column कुछ नहीं होता, अगर आप स्टील बार खड़ा करते हैं लंबा स्टील बार तो उसमें मटेरियल को फेल नहीं होता, जिससे स्टेबिलिटी फेल स्टेबल नहीं होता है, तो स्लेंडर कॉलम में मटेरियल फेल नहीं होता, यानी कंक्रीट की अपनी जगह पर ठीक रहता है स्टील भी ठीक रहता है लेकिन इतना लंबा हो जाता है जिसकी वजह से वो सिलेंडर कॉलम बन जाता है और वो बकल जाता है। इन दोनों के दरमियान भी एक कॉलम होता है जो शॉर्ट होता है ना स्लेंडर होता है, इनके दोनों के दरमियान उसमें क्या होता है कि शुरू शुरू में तो कंक्रीट का क्योंकि ये आप याद रखें कि बल्कि लोड के साथ लोड के साथ अगर अपने वजन की वजह से है तो उसी में आप समझ लीजिए स्पीड में, लेकिन आम तौर पर अपने वजन से नहीं होगा, जैसे ही आप लोड बढ़ाना शुरू कर देंगे तो एक मतलब एक पॉइंट इस तरह आ जाएगा कि ये
बास्टी बाह या कारण जो है वो पटल हो जाएगा, ठीक है। तो शुरू शुरू में तो वो लोड लेगा लेकिन बाद में पटल हो जाएगा और बकरी उसकी स्थिति के पीछे बकरी नहीं होगी लाइकली लाल काल या फिर कालम, बकरी थोड़ी सी हो जाएगी फिर उसके बाद क्रशिंग हो जाएगी, तो क्रशिंग और पटलिंग दोनों की वजह से जो है वो इंटरमीडिएट टाइप ऑफ कालम। लेकिन हमारे लिए इनफोर्स कंक्रीट कॉलम्स द मोस्ट ऑफ द कॉलम्स विल बी शॉर्ट कॉलम्स। इसकी कोड डिफिनीशन है बट हम वो डिस्कस नहीं कर सकते इस क्लास में कि कोड इसने कोड शॉर्ट कॉलम स्टैंडर्ड कॉलम इंजीनियरिंग किसको कहता है। वी डोंट हैव टाइम टू डिस्कस दीस थिंग्स हियर। ओके, आफ्टर दिस इंट्रोडक्शन लेट्स से नाउ लेट्स सी द mechanics of concentrically loaded column. Concentrically loaded column क्या है? You can see in this figure there is a column with 8 bars inside. ठीक है? There are 8 bars in the column. अगर इस column को आप load करने के लिए perfectly एक से लो, तो हर steel bar load देगा और कॉलम का सेक्शन भी लोड है, ठीक है ना। तो अगर हम इसका अगर इसके ऊपर हम लोड अप्लाई करें पी यू, तो इसका जो रेजिस्टिंग लोड होगा पी एन, हम जब हम कहते हैं ना बी पी यू एंड बी एम एंड एम यू एंड एम एम डिमांड एंड रिक्वेस्ट, तो अगर पी यू हो तो इसका पी एन जो है रेजिस्टिंग लोड हो पी एन, और पी एन रेजिस्टिंग लोड विल बी प्रोड्यूस्ड बाय द रेजिस्टेंस ऑफ द कंक्रीट और एम ग्रेड ऑफ द स्टील बार, एम स्टील बार, ठीक है जी। अगर हम इसमें तीन लाइंस लगा दें लाइक दिस, वन लाइन इज हियर, अदर लाइन इज हियर एंड थर्ड लाइन इज हियर, तो इसमें एक इस लाइन पे जो स्टील बार दे विल रेजिस्ट, ये दो बार भी रेजिस्ट करेंगे और ये तीन बार भी रेजिस्ट करेंगे और कंक्रीट खुद भी रेजिस्ट करेंगे, तो वी विल हैव 1 2 3 4 4 रेजिस्टिंग एक्शन, four resistances. So one resistance will come from concrete and that will be area of concrete, area of concrete multiplied by the strength of concrete. So the CC which is the and the whole section is in compression. The whole section is in compression. The whole section is in compression. Okay, first major CC over CC which will be the concrete compression, a resistance of concrete will be equal to FC of concrete into AC. And on this line, area of steel of these three bars multiplied by FS1, the steel stress in this line of steel bar, and then AS2 multiplied by FS2, and plus AS3 multiplied by FS3. Take it? So the equation becomes like this. Pn is equal to AS1 FS1 plus AS2 FS2 plus AS3 FS3 plus ACS. The equation is like this. Achha, if you remember, while we were discussing the reinforce, the mechanics of reinforced concrete beam, हम जब reinforced concrete beam का mechanics discuss कर रहे थे, उस वक्त हमने एक चीज काफी डिटेल में डिस्कस की थी, और वो ये कि हम कब कहेंगे कि ये बीम फेल हो, इसे वो याद है कि बीम फेल हो गया, बीम इज फेल्ड, हां जी, यस यू आर राइट, द स्ट्रेन इन कंक्रीट, व्हेन द स्ट्रेन इन कंक्रीट रीच इज द वैल्यू ऑफ 0.003, दैट इज अप्लाइड, ये लिख रहे हैं आप, द कंक्रीट कॉलम विल बी कंसीडर्ड इज फेल्ड, आर will be considered to have reached its maximum capacity. ठीक है? When strain in concrete reaches the value of 0.003, the same concept applies here. अब आप grade 60 steel के लिए yield strength मालूम करें जाते हैं. Calculate the yield strength for grade 60 steel.
So for some of the students have asked me this question, that when the steel is compressed, steel bar is compressed, so the properties of steel are the same as in tension, or they are different? They are same, but in formation. The properties of steel in compression and tension are same. Okay? So whether you subject the steel to tension, tensile forces, or subject the steel to compressive forces, you will get the same E, the same V, the same. Everything remains the same. Okay? Point number 02 is the yield strain of grade 60 steel. ठीक है ना, grade 40 का ऐसे काम होगा. Very obvious that grade 40 steel yield strain will be less than this. Grade 70 मालूम क्या? Grade 70 is point number 0.24. Okay, so the yield strain of grade 40, 60 and 70 are the way. At the moment, we are not talking about the grade 70 steel. We have started using grade 70 steel in our designs very recent, just a year ago. But if it is grade 40 or 60 or 70, in all these three cases, 0.003 is more than these yield strengths, isn't it? 0.003 is tamam strength se zyada hai ya nahi? And we know that concrete column would reach its maximum capacity when strain in concrete reaches the value of 0.003. So when strain in concrete is 0.003, strain in steel bars is more than the yield strength. Which means that FS1, FS2, FS3 all are equal to FY. ठीक है क्या? जब कंक्रीट का कॉलम आप कंप्रेस करेंगे और उसमें पॉइंट नंबर 03 स्टेप पे हम कहेंगे कि ये फेल हो गया, ठीक है ना, पॉइंट नंबर 03 पे क्रशिंग हो जाएगी, ऊपर क्रशिंग से फेल हो गए तमाम पार्ट ऑफ पॉइंट नंबर 03 पे फेल कर सकते हो गए. तो पॉइंट नंबर 03 स्टेप जब कंक्रीट में आएगा तो स्टील में भी आएगा, क्यों? तो एक दूसरे के साथ उसमें कोई स्टेप नहीं, स्टील में कोई स्टेप नहीं, कंक्रीट के साथ परफेक्टली बॉन्डेड. तो जो स्ट्रेंथ कंक्रीट में आएगा उतना स्ट्रेंथ स्टील में भी आएगा. अगर स्ट्रेन और कंक्रीट में, अगर स्टील और कंक्रीट में स्ट्रेन बराबर है, तो इसका मतलब है कि जब कंक्रीट में पॉइंट नंबर 03 स्ट्रेन, तो स्टील में भी पॉइंट नंबर 03 है, और स्टील का स्ट्रेन यील्ड स्ट्रेन पॉइंट नंबर 02 या पॉइंट नंबर 04 है, इसका मतलब है कि स्टील यील्ड होता है. तो ये कंसेंट्रिकली लोडेड कॉलम की बात याद रखें कि वी नो कि हमें हमारा स्टील जो है इट इज यील्डेड. वी नो दिस फॉर श्योर that our steel is yielded when steel in concrete, strain in concrete is equal to 0.02. Okay? Achha, ab aap is equation ko modify kar sakte. Because in the beginning, we didn't know whether FS1 is equal to FY or not. But now we know that the PN, the maximum capacity PN, or the maximum resistance offered by the concrete column, which is contributed by steel and concrete both. Okay, so the steel FS1, FS2, FS3 R will be equal to FY. Will be equal to FY. Okay, and FC will be equal to what? FC. FC will be equal to 0.853 prime. At 0.003 strain, FC is equal to 0.0085 prime. Now you can write down this equation like this. This is the explanation which what we already discussed. So after you write down this equation, you substitute the values. Area of concrete will be equal to gross area of column minus AST, because there are bars. If there are 8 bars and 1 bar area is 1 square inch, so minus 8 square inch.
Although it has no physical significance, क्योंकि जब 144 आपका 12 और 12 का कॉलम होगा और आपको मैथ्स वेरी नाइस दिखेगी कि खास फर्क नहीं पड़ेगा ठीक है एनीहाउ बट द एरिया ऑफ कॉलम टू बी एग्जैक्ट विल बी टू क्रॉस एरिया ऑफ द क्रॉस एरिया ऑफ सर्कल माइनस दिस टू बार्स माइनस टू बार्स और इक्वेशन को खुद अपने नोट्स पर लिख कर इक्वेशन को लिख दें एफ एस 1 इज इक्वल टू एस 2 इज इक्वल टू 3 विल बी टू एफ वाई तो एफ वाई में से कॉमन निकल आएगा और एस 1 एस 2 प्लस एस 3 ये तमाम के तमाम जो है इसको अगर हम एरिया ऑफ टोटल कह दें एस टी तो द इक्वेशन विल फाइनली बी रिड्यूस टू दिस फॉर्म Okay, so let's move ahead now. So the nominal axial load capacity, PN is the nominal axial load capacity. आपकी terminology भी याद रखें. Nominal axial load capacity. हम अब तक nominal flexural capacity पढ़ चुके हैं MN. Nominal flexural capacity. Nominal shear capacity VN. And this is nominal axial load capacity. This is nominal axial load capacity. और nominal इसको जब हम design capacity बनाएंगे तो हम phi से multiply करेंगे. You know this. That nominal is MN without phi. But phi MN is design capacity. Phi VN is design shear capacity. ठीक है ना? Strength design approach में हम शुरू में पढ़ चुके हैं कि strength design approach में हम nominal capacity को हम कम करते हैं. और उसको कम करते हैं इस तरह से कि phi factor which is less than 1 phi the factor also less than 1 in the case of flexure it was equal to 0.9 in the case of shear it was equal to 0.75 ठीक है and in the case of column अभी आप देख लेंगे कि tile और style column नहीं होता है तो phi pn shall be greater than or equal to pu and pu is ultimate load जो कि factored load है ठीक है जी Okay, you can see the phi value 0.65 for tight column and 0.75 for spiral column. ये आप दोनों याद रखें. Tight column मैंने बता दिया था ना कि spiral column की efficiency tight column के मुकाबले में ज़्यादा. तो इसके tight column जो है उसका safety factor ज़्यादा है और spiral का कम. तो phi pn in the case of tight column will be 0.65 times the pn. And in the case of spiral column will be this. ठीक है जी? Next, the code in the section ACIR 22.4.2.1 says that an additional reduction factors alpha are used to account for accidental eccentricity not considered in the analysis that may exist in a compression member and to recognize that concrete strength may be less than FC prime under sustained high loads. So finally, अच्छा अब आप इसमें एक और फैक्टर है इन द केस ऑफ बीम्स फ्लेक्सुरल कैपेसिटी और शेयर कैपेसिटी में हमने सिर्फ फाई एमएन और फाई बीएन कंसीडर किया अब कॉलम जो है कॉलम का फेलियर अगर हो गया तो पूरा स्ट्रक्चर को लेकर जबकि बीम का फेलियर जैसे कोक्सूरी में प्रॉब्लम आता ठीक है नंबर वन एंड नंबर टू कंसेंसिकली लोडेड कॉलम विल रियली अकर इन प्रैक्टिकल सिचुएशन
अगर आप बिल्कुल कह दें कि 100% भी कॉन्सेंट्रिकली लोडेड कॉलम है, जिस तरह मैंने कह दिया कि फील्ड में जब उसको बनाते हैं तो उसका हो सकता है कि कॉन्ट्रैक्ट पे कॉलम ना है, थोड़ा आगे पीछे भी हो जाए या लाइव लोड का थोड़ा डिस्टर्बेंस हो जाए, तो इसलिए एसीआई कोड ने एक और सेफ्टी फैक्टर भी इसके ऊपर रखा। और एसीआई कोड को कहते हैं एक्सीडेंटल एक्सेंट्रिसिटीज और एक्सीडेंटल बेंडिंग मोमेंट। एक्सीडेंट का मतलब है कि हमने एनालिसिस में तो हमें पता है कि नहीं होगा, लेकिन हो सकता है किसी वजह से आते, ठीक है ना। जैसा कि रूफ है, मैं कहता हूं कि रूफ तो कभी लोड नहीं होगा, लेकिन फंडामेंटली पर लेट्स से 20 साल में कभी रूफ लोड हो गया और उसके एक साइड पे लोड आ गया, तो उसमें वापस एक्सीडेंटल एक्सेंट्रिसिटी का बेंडिंग मोमेंट इन एडिशन फैक्टर एल बाय डेल्टा सी। तो आप जो 5 PN कह रहे थे, इट विल बी अल्फा 5 PN शैल बी इक्वल टू PU और ग्रेटर देन PU, और अल्फा फैक्टर जो है 0.8 है और 5.65 है पर टाइट कॉलम्स। स्पाइरल कॉलम के लिए अल्फा 0.85 है और 5.75 है। ये दोनों इक्वेशन आप जरा आराम से लिख दें, दोनों इक्वेशन इसमें स्पाइरल कंटिन्यूस होता है, तो टाइट कॉलम के दरमियान तो स्पेस होता है, यानी टाइट टाइट इधर टाई है, टाई इधर एक टाई, तो उसमें एक टाई अगर फुल जाए या कोई इशू हो जाए तो पकड़ने पास की सकती नहीं, जब इसमें स्पाइरल कंटिन्यूस है तो कुछ ब्रेक तो नहीं है, और इसकी एंगल लोड कैपेसिटी यानी इसकी जो कन्फाइनमेंट है, कन्फाइनमेंट ऑफ कंक्रीट इसके बाद इट इज रिलेटिवली बेटर देन द टाइट। मतलब आप इस तरह समझ लें कि एक आप आपकी कमर बांधते हैं तो एक कमर अगर बांध देंगे दबा लेंगे ना, एक पूरी कमर बांध दे इस तरह से, तो उसमें फर्क है कि नहीं, उसके दरमियान में कोई स्पेस ना, अगर दरमियान में स्पेस हो तो उसको भी बांध देंगे, इसमें जब कोई स्पेस नहीं होता आप कंटिन्यू करते हैं, उसमें 2 इंच का या 3 इंच का फिट होता है तो बहुत कम। ठीक है, अब ठीक हो गया। अच्छा, आप कोर्ट की कुछ रिकमेंडेशन इस सवाल में कहिए, प्लीज आस्क क्वेश्चन। Okay, this was all mechanics of concentrically loaded column. Now ACI recommendations. ACI की recommendation ये है कि column का size according to ACI code 18.7.2 column shall be at least 12 inch. Column का size कम से कम 12 inch होना चाहिए, ठीक है।
If a column is part of reinforced concrete frame structure, तो इस कॉलम का साइज 12 होना चाहिए. कन्फाइनिंग एलिमेंट इज समथिंग एल्स. कन्फाइनिंग एलिमेंट जो मैंने आपको बताया था कन्फाइन मेसनरी में और चीज वो कॉलम नहीं. लीस्ट डायमेंशन अकॉर्डिंग टू एसईआई कोड 10.6.1.1 कॉलम्स आर ऑफ लॉन्गिट्यूडनल रीइंफोर्समेंट. कॉलम्स फॉर कॉलम्स एरिया ऑफ लॉन्गिट्यूडनल रीइंफोर्समेंट बी एटलीस्ट 0.01 एजी बट शैल नॉट एक्सीड 0.08 एजी. क्या मतलब हुआ कि ग्रॉस एरिया जो है आपका कॉलम का जो है उसमें रिइंफोर्समेंट 1% का मतलब 0.01 एजी का मतलब 1% का होगा. मतलब ये अगर 12x12 इंच का कॉलम हो तो 144 स्क्वायर इंच का एरिया होगा तो इसका 1% 1.4%. तो कॉलम में एरिया आपकी कम से कम 1% आपका ग्रॉस एरिया आपका ठीक है. लेकिन 8% से ज्यादा नहीं होना 8% आप डिजाइन करते कॉलम के लिए तो क्योंकि जब कॉलम में बांस लैप होते हैं तो उधर आप कहीं डबल हो जाते हैं. अगर आपका 2% एरिया आपकी है तो लैप की जगह पर एरिया आपकी 4% बन जाए और एक का स्टील बार के साथ दूसरा स्टील बार का जब लैप होगा तो जो पहले से एरिया मौजूद है बिल्कुल स्टील बार वो काफी कम हो जाता है. इसकी वजह से हम आमतौर पे जब 2% 2.5% तक हम कर लेते उसके बाद हम भी इंक्रीज साइज आप तक आ जाए इंस्टेड ऑफ पुटिंग मोर रिइंफोर्समेंट. ठीक है. और इसमें जो पॉइंट है कि इतना ज्यादा रिइंफोर्समेंट क्यों नहीं सकता तो वो मैंने बता दिया कि स्टील और स्टील दो स्टील बार्स के दरमियान कुछ डिस्टेंस जरूर होना चाहिए ताकि कंक्रीट फ्लोज अराउंड ऑल द बार्स एंड बॉन्ड बिटवीन स्टील एंड कंक्रीट इज परफेक्ट एंड नो स्लिप ऑकर्स एट हायर लोड्स. तो इसकी वजह से आपको बहुत ज्यादा क्लोज भी बार स्पेस नहीं करना चाहिए. ठीक है. The lower limit is to prevent failure mode of plain concrete. जब 1% से भी आप reinforcement कम करेंगे तो फिर plain concrete की तरह ये crush हो जाएगा brittle failure होगा इसलिए इसमें कुछ भी नहीं. तो 1% आप इसमें डालेंगे ताकि अगर load की या bending moment की requirement नहीं हो this not a demand requirement regardless of whatever the demand is you will always have to provide 1% of the reinforcement at least 1% but it's more than this okay. But less than this, no, you have to add more. To take care of the brittle mode of failure. And the second upper limit is to maintain proper clearance between bars. Mathematically, this is the reinforcement ratio. Area of steel divided by AG must be greater than 0.01 and less than 0.02. But it's not a big next job. कॉलम में ए सच उस किस्म का फेलियर जो हम डील में पढ़ते थे डक्टाइल रप्चर वो हमारे कंट्रोल में नहीं होता. आप देख सकते हैं तो बीम में कोई एज के लोड नहीं बीम में पर बेंड डिरेक्शन तो पर बेंड डिरेक्शन में एग्जैक्टली नहीं पता है कि टेंशन से और नेगेटिव एज के लोड एज के लोड बेंड मोमेंट के कॉम्बिनेशन से जो स्ट्रेस पैदा होंगे उसका हमें पता नहीं चलता कि ये इस वक्त कितना कम किया गया है 0.65 and 0.7 और इसमें 30 और 35% रिड्यूस की.
Okay, the minimum diameter of the bar, longitudinal bar shall be at least half inch. Number four or larger bar shall be used as longitudinal reinforcement. कॉलम में आप जब बार इस्तेमाल करेंगे तो आप हमेशा नंबर फोर या लार्जर डायमीटर बार आप इस्तेमाल करेंगे, नंबर फोर और लार्जर, यानी हाफ इंच का नंबर फोर, नंबर फाइव, नंबर सिक्स, नंबर सेवन, नंबर एट, नंबर थ्री बार इज लॉन्गिट्यूड बार आप इस्तेमाल करेंगे। आई तो इन कंफाइंड एलिमेंट्स, इन कंफाइंड में भी यूज नंबर थ्री बार, लेकिन वो कारण नहीं है, ठीक है। नंबर थ्री बार इस्तेमाल करना जो है इसमें क्या हो जाएगा, नंबर थ्री बार की कैपेसिटी इतनी कम है, मेरा ख्याल है, आई एम नॉट श्योर, कि नंबर थ्री बार का जो इस्तेमाल करेंगे तो टू मिली बार निकाल देंगे, टू मिली बार, बल्कि अगर स्ट्रेंथ उसकी सेम है, डायमीटर सेम है, तो आई डोंट सी एनी रीजन व्हाई इट कैनॉट बी यूज्ड, लेकिन मेरा ख्याल नहीं है कि शायद उसमें नंबर ऑफ बार से ज्यादा हो जाए, क्योंकि 1% भी अगर आप मेरठ में रखेंगे तो नंबर बार को ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। According to ACI 10.7.3.1, the minimum number of longitudinal bars shall be a minimum of four longitudinal bars must be used when the bars are enclosed by space, rectangular, circular types. अगर square column है, ठीक है ना, और इसमें tight column, तो tight column में आपके पास हमेशा चार बार होने चाहिए, at least four bars. और अगर continuous pipe है तो कम से कम छह बार इंक्लोज होने चाहिए, मिनिमम ऑफ सिक्स बार मस्ट बी यूज्ड व्हेन द लास्टिंग बार एंड गोज बाय कंटीन्यूअस पाइप, चार बार कम से कम और छह बार पाइप, मिनिमम रिइंफोर्समेंट नंबर ऑफ बार्स की शक्ल में। अच्छा, स्पेसिंग बिटवीन लॉन्ग बार्स, जब आप बार रखते हैं तो एक बार और दूसरे बार के दरमियान फासला कितना होना चाहिए, तो 1.5 इंच हो जाएगा, और जब डायमीटर ऑफ द बार इंच से कम है तो फिर 1.5 इंच होगा, हर सूरत में क्योंकि जो ज्यादा है वो इस्तेमाल करेंगे आप, तो क्लियर स्पेसिंग बिटवीन द बार, क्लियर स्पेसिंग, समझ रहे हैं ना आपकी बात। क्लियर स्पेसिंग ये है इस बार के इस साइड से लेकर इधर तक, तो ये आमतौर पे 1.5 से काफी ज्यादा होगा, और इस तरह इस बार के दरमियान क्लियर स्पेसिंग, उसके एक फेस से लेकर दूसरे फेस तक इस क्लियर स्पेसिंग, ठीक है। क्लियर कवर भी 1.5 इंच होगा, कवर शेप 1.5 इंच, कवर प्राइमरी और प्राइमरी रिइंफोर्समेंट टाइल आर फायर, तो टाइल्स हम आमतौर पर वायर लगाते हैं, तो टाइल्स के आउटर एज से लेकर वायर के कॉलम तक ये फासला होता है, जिस तरह के बीम में होता था, बीम में भी हम टाइल स्ट्रिप से शुरू कर स्ट्रिप का जो बॉटम था उससे 1.5 इंच नीचे, इसमें भी इस तरह हो, ये टाइल से वायर वायर की तरफ 1.5 इंच का फासला होना चाहिए। Lateral ties diameter, diameter of lateral ties, lateral ties का diameter कम से कम number 3 होना चाहिए, जब तक आपके longitudinal bar number 10 या उससे कम, अगर आपका longitudinal bar number 10 या उससे कम है तो आप कम से कम जो diameter of the bar वो number 3 होना चाहिए, लेकिन अगर number 10 से आपका longitudinal bar बढ़ जाए तो फिर आप number 4 इस्तेमाल करें, लेकिन basically आप number 4 इस्तेमाल करें, ये तो जरूरी है ना, ये तो उस वक्त देख के आप वहां ही इस्तेमाल करें, लेकिन बाद वक्त आपके कॉलम्स में लेटर शेयर इन्फोर्समेंट का डिमांड इतना बढ़ जाता है कि जिसकी वजह से हमें नंबर 10 से भी कम में नंबर 4 बार इस्तेमाल करना पड़ता है, लॉन्गिट्यूडनल बार जब नंबर 4 से कम भी होता है तो फिर भी बाद वक्त हमें नंबर 4 बार की टाई या स्पाइर हमें इस्तेमाल करना पड़ता है, ठीक है जी। ये मिनिमम रिक्वायरमेंट है, यानी नंबर 10 से आपका
लॉन्गिट्यूड बार का डायमीटर बढ़ गया तो फिर आप नंबर थ्री इस्तेमाल नहीं कर सकते, आप नंबर फोर इस्तेमाल करेंगे जरूर, और नंबर टेन तक आप नंबर थ्री जरूर इस्तेमाल करेंगे, नंबर टू बार इस्तेमाल नहीं कर सकते। इसको आमतौर पे मार्केट में नंबर थ्री बार को 3 सूत्र का बात है, चार नंबर चार को 4 सूत्र के सूत्र, और नंबर टू को 2 सूत्र का बात है, ठीक है, नंबर फोर को हाफ इंच का बात है, नंबर सिक्स को पौनी इंच का बात है, थ्री बाय फोर पौनी इंच। तो मैं ये कह रहा था कि बाज वक्त आपको डिमांड पे डिपेंड करता है, अगर डिमांड बहुत ज्यादा हो तो नंबर 7 नंबर 8 नंबर 6 लॉन्गिट्यूड बार पर भी आप नंबर 4 का टाई लगा सकते। टाइज में कम से कम फासला कितना होना चाहिए, कम से कम 16 डायमीटर ऑफ लॉन्गिट्यूडल बार, मतलब ये है कि लॉन्गिट्यूडल बार का डायमीटर अगर 1 है तो ये 16 हो जाएगा, तो ये डायमीटर ऑफ टाई बार, टाई बार अगर 3 बाय 8 है कम से कम डिस्टेंस या स्पेसिंग बिटवीन द टाइज, कम से कम स्पेसिंग बिटवीन द टाइज। ये बात याद रखें कि दीज रिकमेंडेशंस आर ओनली for a column which is subjected to gravity load only. If the frame is subjected to lateral load also, then these will substantially change. These requirements of the spacing will substantially change, as you will see in the next course of RCP2. These spacing will substantially change. They will be further reduced. If the columns, if the reinforced concrete frame is subjected to lateral load, such as earthquakes. Okay? Spacing and diameter of spiral reinforcement. According to ACI, the minimum spiral reinforcement size is 3 by 8 inch, just like tight columns. And according to ACI 25.7.3.1, spacing of pitch of spiral must not be less than 1 inch and not greater than 3 inch. Here you are 3 inch ke andar mein iska pitch chalega. Theek hai, pitch aap dekh sakte hain picture mein kya cheez hai. अच्छा अब एक डिजाइन है, इधर आप स्टेटमेंट लिखे, नाउ वी विल डिजाइन ए कंस्ट्रक्टिव के लिए। आपके पास इक्वेशन है, यू हैव द इक्वेशन, स्टार्ट डिजाइनिंग Thank you.
6 months, 6 months, 6 months. We have elected to not have a
Okay, let's see what happens. नेगेटिव एरिया का क्या मतलब है? भी? नेगेटिव एरिया का क्या मतलब है? नेगेटिव तो जवाब ठीक है, लेकिन नेगेटिव का मतलब क्या है? नेगेटिव का मतलब है कि एरिया ऑप्शन की जरूरत ही नहीं है, लेकिन आप 1% डालेंगे जरूर। तो इसका इसके दो तरीके हैं कंसेंट्रिकली लोडेड कॉलम को हिसाब करने के। तरीके दो हैं, अल्फा 5 PN, आप देखिए 0.85। हम एरिया ग्रास एरिया हमारे पास 18x18 का है, हम एज्यूम करते 1% ऑफ रिइंफोर्समेंट। लेट्स सी द कैपेसिटी, ये अच्छा तरीका है कि आप 1% से तो कम आप डाल नहीं सकते। तो पहले आप 1% पे चेक करें कि इसकी कैपेसिटी कितनी है। अगर 1% पे इसकी कैपेसिटी 3 MT से ज्यादा है तो बस आप डिजाइन करने की जरूरत ही नहीं है, बहुत अच्छी है। 3.24 स्क्वायर इंच 1% पे एरिया ऑफ सील है, अल्फा 5 PN में। नाउ सब्स्टिट्यूट एरिया ऑफ सील इक्वल टू 3.24 स्क्वायर इंच, 0.8 × 0.65, दिस कम्स आउट टू बी 492 किप्स व्हिच इज ग्रेटर देन 300 किप्स, सो एरिया ऑफ सील इक्वल टू 1% इज इनफ। जब आप उस तरीके से करेंगे ना तो आपका एरिया ऑफ सील नेगेटिव आ जाएगा, या अगर पॉजिटिव में भी आएगा तो 1% से कम आ जाएगा, यानी 0.07, 0.08, 0.09 ही आ जाएगा, 0.00, 0.008, 0.009, 0.00, तो वो अगर है तो आप 0.01% डालें, तो आप कहेंगे कि नहीं 1% से कम है। तो इसका ये आसान तरीका है। अब हम जब नंबर ऑफ बार इसमें डालेंगे ना, तो आप स्क्वायर कॉलम में ये बात याद रखें, इन स्क्वायर कॉलम द बार शैल बी प्लेस्ड इज मल्टीपल ऑफ 4, द टोटल नंबर ऑफ बार शैल बी मल्टीपल ऑफ 4, 8, 16, 4, 8, 12, 16 इस तरह से आता है। अगर आपको 5 बार चाहिए तो आप 8 बार डालिए, 6 चाहिए तो फिर भी 8, 7 तो फिर भी 8, 8 हो तो फिर तो 8 ही, 9 हो तो फिर 12 भी जाएंगे, ताकि वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाए ऑन ऑल फेसेस ऑफ द कॉलम। यूजिंग नंबर 6 बार्स, एरिया बार इक्वल टू 0.446 bars, we will provide 8 bars. So 8 number 6 bars will be provided as longitudinal bars. Ab lateral ties pe aap number 3 bar istemal karenge 0.11 square inch ka, center spacing shall be least of the 16 diameter of the bar se 12 inch aa raha hai, 48 diameter of the bar se 18 inch aa raha hai, smallest dimension of the bar is 18 inch, theek hai na? Therefore use number 3 ties at the rate of drilling center to center. So the column should look like the final. Okay, ठीक है ना? Ties. तो इनका shear भी resistance है। तो हमने तो इधर load करके बात नहीं की। हम करेंगे इसको। हाँ, good, अच्छा लोग। Okay, there is a question. आपका क्या नाम है? मेहरान, फ्रॉम मेहरान। देयर वी हैव प्रोवाइडेड लेटरल टाइज विदाउट एनी कैलकुलेशन, हमने सिर्फ स्पेसिंग प्रोवाइड की और कमी देखी, नहीं कहते शियर इक्वल हमने। तो शियर डिजाइन ऑफ कॉलम जो है इज वेरी रेयरली नीडेड, क्योंकि कॉलम में बीम में तो ट्रांसवर्स लोडिंग होती है ना, और कॉलम में लोडिंग ऊपर से नीचे की तरफ है, तो अलॉन्ग द लेंथ ऑफ द कॉलम है। इसमें इस तरह की शेयर रिइंफोर्समेंट आपके लेटर लोड के लिए चाहिए होती है, हर फिट में इस किस्म की लेटर लोड आ सकती है, लेकिन वो हम इस वक्त पढ़ते नहीं। तो ग्रेविटी लोड पे
ज्यादा रिक्वायरमेंट यानी शेयर डिमांड इतना ज्यादा नहीं होता कि हम उसके लिए कैलकुलेशन करें, इसलिए हम सिर्फ स्पेसिंग देते हैं। ठीक है, बात अगर शेयर के लिए आपको डिजाइन करना पड़ गया तो इट इज एग्जैक्टली द सेम एज यू हैव ऑलरेडी डन फॉर डिजाइन। ठीक है, इसमें कोई फर्क नहीं है। आपके पास सिर्फ शेयर फोर डायग्राम होना चाहिए, तो 5VC, 5VC, 5VN बिल्कुल एक उस तरह, इसमें कोई फर्क नहीं। जी प्लीज। हमारे पास तीन वेरिएबल्स हैं ना, बल्कि चार। एक हमारे पास एरिया ऑफ साइज ऑफ द कॉलम, जैसे एरिया ऑफ कंक्रीट की कॉलम। दूसरी चीज हमारे पास कंक्रीट की स्ट्रेंथ एंड प्राइम। तीसरी चीज हमारे पास एरिया ऑफ फिंगर। चौथी चीज हमारे पास एक वाइट, ठीक है, ग्रेड ऑफ सी। ये डायमंड माल जो प्रोजेक्ट हम कर रहे हैं बिल्कुल ये समस्या रोड पे, फॉर द फर्स्ट टाइम वी विल बी यूजिंग ग्रेड 70 स्टील, ग्रेड 70 और चेयर आपके सही कंक्रीट स्टर 19 स्टोरी। तो 19 स्टोरी पे आपका कैलम साइज पे बहुत ज्यादा पड़ जाता है, 50 इंच 60 इंच, 5x5 फुट का कैलम। तो 5x5 फुट का कैलम बहुत जगह गेन देता है, सेव द स्पेस, स्पेस कम गिरे, और क्योंकि इसमें जितना एरिया आपने कैलम से कवर कर लिया इतना सेव ले गई फिर भी आप चला गया। तो सेवेबल एरिया बढ़ाने के लिए क्योंकि पर स्क्वायर फुट एरिया बेचते हैं ना दुकान के लिए, तो पर स्क्वायर फुट एरिया बेचते हैं। इधर 80% पर स्क्वायर फुट रेट है एक ग्राउंड फ्लोर पे 85,000 पर स्क्वायर फुट, एक स्क्वायर फुट का रेट 85,000। तो अगर आप एक कारण को थोड़ा सा एक भी बढ़ा देंगे तो उनका बड़ा नुकसान लगता है। तो फॉर दिस रीजन वी इंक्रीज द स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट एज वेल एज द स्ट्रेंथ ऑफ स्टील इन ऑर्डर टू रिड्यूस द साइज ऑफ कार। ये 5 फ्लोर पर रहेंगे जो ब्लॉक बल्ब ब्लॉक है ना आपका एक तरफ बना दे। ठीक है जी, अच्छा ये कुछ मुख्तलिफ किस्म के कॉलम्स के शेप्स हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि कॉलम के जो बार्स हैं उसमें लॉन्गिट्यूडनल बार्स के साथ साथ टाई बार भी दिखाए गए हैं, मुख्तलिफ इसकी अरेंजमेंट्स हैं, डिफरेंट अरेंजमेंट्स। क्या चीज इसमें ए में आपका जो डी बनेगा ना हम तो वर्टिकल बार लॉन्गिट्यूडनल बार बेंडिंग मोमेंट के लिए प्रोवाइड करते हैं, तो बेंडिंग मोमेंट तो डी कर्वेचर बाहर की तरफ आप इन्फोर्समेंट प्रोवाइड करेंगे, अगर इधर से हो तो फिर भी बाहर की तरफ है, इधर की हो तो फिर भी बाहर की तरफ है, तो आपका डी तो बनेगा बाहर का, जितना बाहर होगा इन्फोर्समेंट अंदर बनाने के लिए फायदा देगा बाकी तो कोई फायदा नहीं। और इसके लोड के लिए कारण नहीं कंक्रीट इज इनफ, देयर इज नो नीड ऑफ इन्फोर्समेंट, आपने देख लिया। अच्छा आप जरा ये मालूम करें कि ये 18x18 इंच का कॉलम था, इसके सिर्फ कंक्रीट की कैपेसिटी कितनी, सिर्फ कंक्रीट की कैपेसिटी विदाउट रिइंफोर्समेंट। अठारह बाय 18 इंच कॉलम की सिर्फ कंक्रीट की कैपेसिटी मालूम करें, हाँ जी
कितनी आ रही है? नहीं खैर आप फैक्टर्स भी लगा दें, फैक्टर्स लगा दें। आप इस इक्वेशन में जो इक्वेशन है ना आपके पास, उस इक्वेशन में कंक्रीट का पार्ट अलायदा है और स्टील का अलायदा, दोनों को आप अलायदा लिख लें। इक्वेशन आपके पास है ना, इससे कितना आ रहा है? 500 कैसे आ सकता है, क्योंकि टोटल तो 492 है, टोटल तो 492 तो टोटल है ना, 529। सिर्फ कंक्रीट का कितना आ रहा है? सिर्फ स्टील का 425 कंक्रीट का है आउट ऑफ 492, तो स्टील का कितना रह गया? कुछ भी नहीं है। स्टील की एक्सियल लोड कैपेसिटी कुछ भी नहीं है कंक्रीट के मुकाबले में, एक्सियल लोड कैपेसिटी। लेकिन अगर बेंडिंग कैपेसिटी आप मालूम करें तो कंक्रीट की जीरो है, बेंडिंग कैपेसिटी, कैपेसिटी। कंक्रीट पोटेंशियल नहीं दे सकता ना, ये तो कंप्रेशन की बात हम कर रहे हैं। तो कंप्रेशन में कंक्रीट डज नॉट गेट स्टील, आपने देख के स्टील की कैपेसिटी नहीं है, इसकी तो कोई कैपेसिटी है ही नहीं। 392 में 425 कंक्रीट की एक परसेंटेज मालूम करें कितनी परसेंट, एक मिनट, परसेंटेज आप मालूम करें। 86% इज गिवन बाय कंक्रीट, लेकिन ये सिर्फ कंप्रेशन में, ये बात याद रखें, दिस इज ओनली इन कंप्रेशन। कंप्रेशन में कंक्रीट की कंट्रीब्यूशन ऑलमोस्ट 85% और स्टील की कंट्रीब्यूशन 15% है। अगर स्टील लंबी हो इसमें निकाल भी दें, फिर भी 425 है, व्हिच इज ग्रेटर देन 300, देयर इज नो नीड ऑफ एनी रिइंफोर्समेंट। लेकिन एसीआई कोड के मुताबिक आप 1% वाले बात। अच्छा, अब 425 जो है सिर्फ कंक्रीट की कैपेसिटी, अगर आप इसको टन्स में कन्वर्ट करें तो टन्स में कितनी हो जाएगी कैपेसिटी? पे डिवाइड करें टन्स में आ जाएगी। टन तो बहुत बड़ी चीज, एक ट्रक का एवरेज वजन 40 से 50 टन के बराबर होता है, अगर ओवरलोडेड ट्रक हो तो 50 टन, वरना आम 32-35 टन से ज्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो अगर 50 टन का ओवरलोडेड ट्रक भी हम कंसीडर करें तो इसका मतलब है कि इस कॉलम के ऊपर आप अगर एक दूसरे के ऊपर चार ट्रक खड़े कर दो, लोडेड ट्रक, ओवरलोडेड ट्रक एक दूसरे के ऊपर 1, 2, 3 और 4, तो फिर भी तमाम सेफ्टी फैक्टर के साथ इसकी कैपेसिटी जो है ये चार ट्रक हमने मंगा लिया स्टील के बगैर। और कॉलम का साइज कितना है? 18x18। अब अगर आप एक 12x12 इंच का कॉलम दे, इसको 1 square foot हो जाएगा, 1 square foot का कॉलम है, 1 square foot का आपका ये फ्लोर है, और इसमें कंक्रीट स्ट्रेंथ है 3 KSI या 3000 PSI, जो कि नॉर्मल स्ट्रेंथ है। डायरेक्ट की कैपेसिटी मालूम करें बट विदाउट फैक्टर मालूम करें, फैक्टर के बगैर डायरेक्ट मालूम करें। हाँ अच्छा, ये बताता हूँ, 432 किप, इसको 2 डिवाइड करें तो 200 टन हो जाएगा, 2.204 पे 200 टन। तो ये अगर 12x12 यानी 1 foot by 1 foot का कंक्रीट आपके पास हो, कंक्रीट का एक ब्लॉक हो या कंक्रीट का कॉलम हो, कुछ भी हो, और उसकी स्ट्रेंथ 3000 PSI हो, तो 200 टन का वजन विदाउट सेफ्टी फैक्टर वो उठा ले, यानी चार ट्रक आप उसके ऊपर कर सकते हैं, 1 square foot के 3000 PSI, कोई मामूली स्ट्रेंथ नहीं, लेकिन सिर्फ कंप्रेशन, टेंशन में जीरो। तो हम स्टील प्रोवाइड करते हैं सिर्फ टेंशन, कंप्रेशन में तो हमें जरूरत भी नहीं। अच्छा, इसका क्वेश्चन ये है कि आप 18x18 इंच का कॉलम लेट्स से कितना हाइट हो सकता है, तो हम जो इस वक्त बात कर रहे हैं ये हम स्टोरी हाइट की बात कर रहे हैं, स्टोरी हाइट हमारे पास 10, 12, 13, 16, 15 फुट तक तकलीफ होता है। हाइट बढ़ाने से आपका कॉलम को इसमें दो टाइप्स कॉलम्स के आप इधर डिस्कस कर लिए, शॉर्ट कॉलम एक्सटेंडर कॉलम,
तो हाइट बढ़ाने से आपका शॉर्ट कॉलम जो इसमें पड़ सकता है, कितने रिम पे पड़ेगा आप कंक्लूजन से पता चलेगा। वो स्लेंडरनेस रेशियो के टू बाय आर की वैल्यू जब इत्तेफाक से बढ़ जाए तो उसके बाद आपका इकॉनम स्लेंडर हो जाएगा, ठीक है ना। और स्लेंडर जब हो जाएगा तो फिर आप क्या करेंगे, आप कॉलम का साइज बढ़ाएंगे तो फिर आप चार्ट उसको बना देंगे, या अगर आप नहीं बढ़ा दो तो आप स्लेंडर कॉलम को स्लेंडर कॉलम की तरह डिजाइन करेंगे। इस वक्त जो डिजाइन हम कर रहे हैं इट इज नथिंग टू डू विद द स्लेंडरनेस ऑफ द कॉलम, हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि मेरा कॉलम चार्ट और जो मटेरियल फेलियर हो रहा है, देयर इज नो बकलिंग, देयर इज नो स्टेबिलिटी प्रॉब्लम एट ऑल, देयर इज नो स्टेबिलिटी प्रॉब्लम एट ऑल, व्हिच मींस आपने बड़ा सा क्वेश्चन किया कि 10 12 13 फुट तक बस्ती के लिए अगर उससे बड़ा उसकी हाइट बढ़ गई तो फिर हमें उस कॉलम को देखना पड़ेगा कि ये सिलेंडर तो नहीं बन गया, ठीक है। तो आपने देख लिया कि कंक्रीट की स्ट्रेंथ 3000 psi मामूली चीज नहीं है, 3000 psi 1 फुट बाय 1 फुट यानी 1 स्क्वायर फुट कैन बीयर द लोड ऑफ 4 ओवरलोडेड ट्रक्स, ठीक है। तो उसमें आप ब्रिज के पियर्स की बात कर रही या पाइप्स की बात कर रही हैं, ऊपर उसको मतलब ऊपर जो है कभी भी या काले पियर्स या जो कर्म ब्रिज के दुकान उसमें स्पेन जब बढ़ता है ना तो सिर्फ रोड की वजह से बिल्ड मूवमेंट तो नहीं आती, रोड स्पेन की वजह से पड़ जाता है ना, जब स्पेन आपका बढ़ता है तो उसके ऊपर आपका पूरा डेड रोड पड़ जाता है। ब्रिज में 75% तो डेड रोड होता है, लाइव रोड तो बहुत कम होता है, 40% ब्रिज का आपका आवेदन होता है, ठीक है। रिइंफोर्स्ड कंक्रीट स्ट्रक्चर्स में इसका एक डिसएडवांटेज ये है, रिइंफोर्स्ड कंक्रीट स्ट्रक्चर्स का इसका अपना वजन बहुत ज्यादा, इट इज वन ऑफ द डिसएडवांटेज ऑफ रिइंफोर्स्ड कंक्रीट स्ट्रक्चर, इसका अपना वजन इतना ज्यादा होता है अपने वजन को जब ये काबू कर ले अपने वजन से अगर रिइंफोर्स्ड कंक्रीट स्ट्रक्चर फेल न हुआ तो लाइव रोड से कभी फेल नहीं हुआ। और जो आप लोग बात बता सुनते हैं कि कोई स्ट्रक्चर फेल हो गया ये हो गया तो द मेन रीजन ऑफ स्ट्रक्चर फेलियर इज सेटलमेंट ऑफ द फाउंडेशन, उसमें बात होता है सीपेज होता है पानी का उसमें फाउंडेशन सेटलमेंट हो जाता है, या सम पीपल डू अमेंडमेंट इन द स्ट्रक्चर, बात लोग स्ट्रक्चर में जब ऑक्यूपेंट स्ट्रक्चर के अंदर बिल्डिंग के अंदर रहते हैं तो वो कुछ उसमें चेंजेस कर लेते हैं, उस चेंजेस की वजह लोड पाथ डिस्टर्ब हो जाता है। अदरवाइज अगर एक स्ट्रक्चर डेड लोड की वजह से नहीं गिरा तो लाइव लोड की वजह से कभी नहीं गिरेगा, बिकॉज लाइव लोड विल जस्ट क्रिएट अ स्मॉल डिस्टरबेंस टू द टोटल लोड व्हिच इज क्रिएटेड बाय द स्ट्रक्चर। इतना आप लाइव लोड डेड लोड निकालें, आपने अगर कोई एग्जांपल हमने जो दी थी आप उसमें निकाले लाइव लोड टू डेड लोड का बहुत स्मॉल पोर्शन होता है, टोटल लोड डेड लोड बहुत ज्यादा होता है रिइंफोर्स्ड कंक्रीट स्ट्रक्चर में, जबकि स्टील स्ट्रक्चर में पर डेड लोड कम होता है, लाइव लोड से तो फिर भी ज्यादा होता है लेकिन रिइंफोर्स्ड कंक्रीट स्ट्रक्चर के मुकाबले। इससे जब बिल्डिंग की हाइट बहुत बढ़ जाए नंबर ऑफ स्टोरीज इंक्रीज हो जाए तो फिर विद द मोर देन 20-25 स्टोरीज में फिर हम देन वी स्टार्ट थिंकिंग ऑफ यूजिंग स्टील स्ट्रक्चर इंस्टेड ऑफ रिइंफोर्स्ड कंक्रीट स्ट्रक्चर, फिर हम कंपैरिजन करते हैं ये स्टील इस्तेमाल करें कि कंक्रीट इस्तेमाल करें, प्योर स्टील स्ट्रक्चर मेड ऑफ द स्टील सेक्शन नॉट ऑफ द रिइंफोर्स्मेंट, ठीक है। कंबाइन आप मिक्स स्ट्रक्चर में कर सकते हैं, देयर इज अनदर नाउ एग्जांपल फॉर यू, विल क्विकली सॉल्व दिस एग्जांपल योर सेल्फ, हम आपके दूसरा एग्जांपल है इसको आप करें क्विकली। जी डायमीटर डायमीटर यस 24 इंच स्पाइरल कॉलम मींस द डायमीटर ऑफ द कॉलम इज 24 डायमीटर ऑफ द कॉलम इज 24 नॉट रेडियस। थैंक यू।
ओके जी हो गया क्या जवाब आ रहा है जी से आता है उसमें आप नंबर सिक्स बार से डिवाइड करें 0.44 से आप इसमें 10, 11, 12, 13 डाल सकते हैं स्पाइरल में स्पाइरल मसला नहीं है क्योंकि अगर आपके पास स्क्वायर कॉलम हो तो फिर आप हर एक को बार करेंगे तो स्पाइरल तो आप 10, 11, 12 जो भी रखना लेकिन 6 से कम नहीं है नंबर 6 है नहीं नंबर ऑफ बार टोटल नंबर ऑफ बार विल बी 36 टोटल नंबर ऑफ बार स्पाइरल कॉलम विल बी 6 बार डायमीटर ऑफ द बार नंबर 4 बार तो मैं बता दिया कि हाकिम से कम डायमीटर का बार इस्तेमाल नहीं करेंगे और स्क्वायर कॉलम में कम से कम 4 बार और स्पाइरल कॉलम में कम से कम 6 बार अच्छा हम 1 बजे आज क्लास खत्म करेंगे विकास होगी नहीं 1 PM से 15 मिनट हमारे पास से प्रोग्रेस को शुरू कर लेते हैं और फिर आगे क्लास इसको खत्म करेंगे ठीक है Now, the eccentrically loaded column, as we have said earlier, that when the load is acting as some eccentricity, it will produce some bending moment. ठीक है जी, जिस तरह की आप देख सकते हैं इसमें ये P है, this will create a bending moment, MUY or MUX. MUY is a bending moment about Y direction. अगर ये देखिए मेरे हाथ की तरफ
अगर ये एक्स डायरेक्शन है और ये वाई डायरेक्शन है, तो एम यू एक्स जो होगा एम यू एक्स, वो एम यू एक्स ऐसे होगा इन दिस डायरेक्शन अलोंग दिस, ये थंब, द थंब विल पॉइंट टुवर्ड द एक्स डायरेक्शन, ठीक है, ऐसे होगा। और एम यू वाई जो है अगर ये है तो आपका एम यू वाई ये वाई प्लस एम माइनस, ठीक है। तो अलोंग द थंब, थंब जो है राइट हैंड रूल से आप इसको करेंगे। एम यू एक्स, एम यू एक्स का मतलब ये है कि बेंडिंग मोमेंट जो है आपका अबाउट वाई है लेकिन अलोंग द एक्स, समझ रहे हैं आप? इस तरह देख सकते हैं ये एक्स और वाई प्लॉट देखते हैं, दिस इज एक्स, तो एक्सेंट्रिसिटी इज अलोंग द एक्स डायरेक्शन, एक्सेंट्रिसिटी इज अलोंग द एक्स, बट द बेंडिंग मोमेंट इज एम यू वाई, क्योंकि जब ये बेंडिंग मोमेंट ऐसे प्रोड्यूस करेगा बेंडिंग मोमेंट तो ये वाई के डायरेक्शन में प्रोड्यूस करेगा। तो व्हेन द एक्सेंट्रिसिटी इज अलोंग द एक्स डायरेक्शन the bend moment will be produced according to the right hand rule along about the y direction, about the y direction, aur is tarah se gati and eccentricity is tarah ho aur bending as you to bend x direction mein hence hoga, when eccentricity is along the y the bend moment will be along, aur x column hai na, x column aur ye mera x direction, so bend as you to ye y direction, if this is x karan ke karan mein, if this is x and this is y, to usme ye y and y और ये एम यू एक्स अगर इस तरह, ठीक है, तो इसमें यूनियन से बेंडिंग का पहले हम के लेट्स से एज का इसमें बेंडिंग मोमेंट सिर्फ एक डायरेक्शन में, तो इसमें क्या इफेक्ट आएगा? हम इसके लिए इक्वेशंस लिखना शुरू कर देते हैं। पहले जो हमारे पास केस था तो उसमें सिर्फ एक एक्सियल लोड था, तो रेजिस्टेंस मान लेते हैं कि लोड कैपेसिटी का बिल्कुल सीसी प्लस ए1 और इस मीटर का, और तमाम का तमाम कंप्यूटर का सबसे कंप्यूशन है। अब मसला ये है, आप इसको गौर से देखें, व्हेन देयर इज एन एक्सियल लोड एंड आल्सो देयर इज बेंडिंग, तो एक्सियल लोड और बेंडिंग मोमेंट जो है उसके मैग्नीट्यूड पे डिपेंड करेगा कि जो इसका आउटसाइड ऑफ पोटेंशियल आएगा या नहीं। लेट्स से एक्सियल लोड बहुत ज्यादा है, एक्सियल लोड का कंप्रेशन प्रोड्यूस कर देगा, और बेंडिंग मोमेंट क्या करेगा, बेंडिंग मोमेंट आउटसाइड टेंशन प्रोड्यूस करेगा, वो आउटसाइड टेंशन कंप्लीट था जमा हो जाएगा, ठीक है ना, और ये जो इनर साइड पे कंप्रेशन है वो कंप्लीट था जमा हो जाएगा, तो इनर साइड पे कंप्रेशन बढ़ा देगा और बैक साइड पे जो है वो टेंशन और कंप्रेशन आपस में कैंसिल हो जाएंगे, तो अगर टेंशन और कंप्रेशन बराबर है तो जीरो टेंशन होगा और कंप्रेशन ज्यादा होगा, और अगर बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू इतनी ज्यादा है कि टेंशन कंप्रेशन को ओवरकम करने के बाद दोबारा जो टेंशन डाले तो टेंशन तो आ जाएगा, तो समझे कि नहीं? दोबारा मैं कहता हूं, when a concrete section is fully in compression, this is a concentrically loaded this is like a falling pattern, lekin agar isme ek load bhi hai aur bending moment bhi hai, to is jab load pura se aapke paas ek compression state of stress aa jayega, compression state of stress fc and fc at both ends without bending moment, to bending moment pura se front pe fc aur outside inner side pe fc aur outside pe fc hoga, then diagram like this one. इसमें ये कंप्रेशन है और रिटेंशन, अब ये अगर मैं इधर एक फुल कंप्रेशन का लोड पे से ड्रा करूं फुल कंप्रेशन, तो वो सी किस तरह से, अगर बेंडिंग मोमेंट इतना ज्यादा है कि वो टेंशन कंप्रेशन को भी खत्म कर देता है फिर भी टेंशन प्रोड्यूस कर देता है, दिस इज पॉसिबल कंबाइंड टेंशन से, और या एक्सियल लोड बहुत ज्यादा है और बेंडिंग मोमेंट बहुत कम है तो कंप्रेशन बढ़ जाएगा और टेंशन भी पीछे कंप्रेशन को थोड़ा कम कर देगा लेकिन टेंशन नहीं आएगा। अगर अंडरस्टैंड दिस, तो दिस डायग्राम कैन बी ड्रॉन इन सेवरल वेज डिपेंडिंग ऑन द मैग्नीट्यूड ऑफ एक्सियल लोड एंड बेंडिंग मोमेंट, दिस इज द केस व्हेन द बेंडिंग मोमेंट इज सब्सटेंशियल and tension has been produced on this side, theek hai na, ye karan is pe ye hai bending moment ka direction mein aur eccentric stress direction mein to the bending aise hogi yani side tension mein hoga ye side compression, kyunki ye p idhar hai jab p ko agar press karenge to karan aise bend hota hai is side pe, karan will bend like this when this p is pressed, to ye isko khinchega is taraf aur is side pe tension aur side pe compression, लेकिन लीड पी एक्सियल लोड भी प्रोड्यूस कर रहा है, इस तरह ये
लेकिन इसके इसका जो कनेक्शन पर बेंडिंग मोमेंट प्रोड्यूस हो रहा है बीम के, वो बेंडिंग मोमेंट बैलेंस नहीं हो सकता क्योंकि आगे फ्लैश टू बीम नहीं, तो जब अनकनेक्ट बेंडिंग मोमेंट रिजल्ट बाय दिस कर तो एक फेस के ऊपर एक लोड आएगा और एक फेस के ऊपर बेंडिंग मोमेंट भी आ जाएगा। अब दोनों के मैग्नीट्यूड पर डिपेंड करता है कि इसके टास्क क्या होगा फाइन। तो लेट्स से इसमें काफी सारी सिचुएशन बन सकती है, इनफाइनाइट सिचुएशन हो गया प्रोड्यूस कर दिया, ठीक है ना, क्योंकि हम रिवर्सन करेंगे तो हमने कुछ एजम्पशन करने पड़ेंगे कि कौन सा स्टेट ऑफ स्ट्रेस मेरे पास है, और इस स्टेट ऑफ स्ट्रेस के लिए जब हम रिवर्सन कर देंगे तो अगर स्टेट ऑफ स्ट्रेस के मुताबिक आपकी वैल्यू तो आ रही है तो आपकी वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, लेकिन अगर आपकी वैल्यू नेगेटिव आ रही है इसका मतलब ये है अगर आपके टेंशन साइड पे ए के साथ का नेगेटिव आ रहा है इसका मतलब है कि आपकी ऊपर कंप्रेशन पे बात समझ रहे हैं ना। तो विथ दिस अरेंजमेंट या विथ दिस स्टेट ऑफ स्ट्रेस नाउ वी डिराइव इक्वेशन, समझ रहे हैं आप। तो दिस अगर आप इस स्टेट ऑफ स्ट्रेस को देखें, दिस स्टेट ऑफ स्ट्रेस मोर ऑर लेस द सेम as we have discussed in the case of these compression and tension. Higher side pe compression tha, beam mein, and upper side compression ke tension tha. This is the DX side pe compression, this side pe tension. Lekin, ab isme ek equation hum likh sakte hain in the case of nominal capacity. So nominal capacity jo hai column ki, wo isme aap dekhe, ek compression force is kitne hai isme. Is pe jo state of stress hai, in this state of stress, this part is in compression, this part is in compression. So this part jo steel hai wo bhi compression mein hai aur is part mein jo concrete hai wo bhi compression mein, lekin ye sare provisions is taraf ye sare ka sara concrete tension hai. So jab hum iski nominal capacity likhenge compression mein, nominal capacity in compression, to kaise hum likhenge, it will be cc plus cs but minus 2, so it is to minus, but you have this nominal capacity PU, what is the value of PU in the case of beams? PU नहीं होता, PU is zero. और PU जब zero होता है तो ये मतलब ये है कि PN is greater than, तो ये CC plus CS minus 2 will be equal to zero. और CC plus CS will be equal to T. तो ये बिल्कुल WL4 beam की तरह CC plus CS equal to T. ये बिल्कुल just like that WL4 beam. उसके आपके पास दो component होते हैं concrete में. Steel part and concrete part is equal to T on the tension side. So the risk P is zero, so it is just like B. But what is the risk P? It is a load A, E beam, D, E car. So we are writing P is equal to CC plus S minus T. And the two equations I am writing in terms of bending mode. Go next slide. The part 5 PM, 5 PM application to complete. Hai. 5 pn में वैल्यूज डाल दें। अच्छा, अब इसमें जो प्रॉब्लम है लास्ट जो कंसेंट्रिकली लोडेड कॉलम हम डिस्कस कर रहे थे, हमने उसमें कहा था कि पूरे का पूरा सेक्शन कंप्रेशन में और कंप्लीट क्वांटम पर जीरो जल्दी प्रेशर हो जाएगा तो स्ट्रेंथ सी में भी क्वांटम पर जीरो से ज्यादा होना चाहिए, बराबर होना चाहिए। इसका मतलब है कि स्टीम में ये हो रही है, ये हमें करना ठीक है, हम ये नहीं कह सकते, आप ये सब नहीं कह सकते, क्योंकि 0.003 पे जो कंक्रीट है वो तो कंप्रेशन साइड पे, सो वी कांट से एनीथिंग। और इधर जो है ES1
ये किससे थोड़ा सा फास्ट लेपर है, तो अगर ही पॉइंट नंबर 03 है तो ये मुझे पता नहीं पॉइंट नंबर 02 है यार, मुझे पता नहीं ये कितना है। अगर ये स्ट्रिंग का होता तो मुझे एग्जैक्टली पता है कि ये पॉइंट नंबर 03 है तो स्ट्रिंग भी यूज हो सकता होगा, बट इट इज द स्ट्रिंग इज देयर, तो स्ट्रिंग वर्ड्स के दरमियान थोड़ा फास्ट लेपर स्टैंड कम होगा। अब ये फील्ड पे है या नहीं आई डोंट नो, मुझे पता नहीं। इन इन में हियर आई आल्सो डोंट नो, ये फील्ड पे है यार मुझे पता नहीं। स्टिल बीम के केस में क्या करते हैं, बीम के केस में हम स्टील को फोर्स करते हैं कि वो यील्ड हो जाए। हम कैसे फोर्स करते हैं, आप याद है हमने कहा था कि बीम में जब हम रिइंफोर्समेंट डालेंगे तो इतनी रिइंफोर्समेंट डालेंगे कि जो स्ट्रेन है टेंशन साइड पे वो 0.05 से ज्यादा, तो 0.05 से ज्यादा स्ट्रेन के लिए हमने एसमैक्स मालूम किया था, और 0.02 0.03 0.04 आर लेस देन 0.05। इसका मतलब यह कि जब स्ट्रेन 0.05 से ज्यादा है तो स्ट्रेन डालने की जरूरत है, और जब हमने एसमैक्स के मुताबिक डाल दिया यानी एस हम हमेशा एसमैक्स से कम डालेंगे तो हमारा स्ट्रेन हमेशा यील्ड होगा। ये वी कांट डू दिस, हम तो ये नहीं करते, अगर आप देख लेंगे कांट डू दिस, क्योंकि एक तो स्टेट ऑफ स्ट्रेस ही एज्यूम स्टेट ऑफ स्ट्रेस से, एज्यूम स्टेट ऑफ स्ट्रेस से, ये एक्चुअल स्टेट ऑफ स्ट्रेस नहीं एज्यूम है। और इसमें अच्छा, अब इसमें चूंकि एफ एस में आपको सिर्फ ये एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूँ कि अगर आप इसमें एफ एस वन एफ एस टू डायरेक्टली यूज कर दो ये गलत, क्योंकि स्ट्रेन जो है आपको पता नहीं है कि स्ट्रेन यील्ड स्ट्रेन है या नहीं, यू डोंट नो दिस, तो आप इक्वेशन इस तरह लिखेंगे इन टर्म्स ऑफ एफ एस वन एफ एस टू, आपके पास इक्वेशन इस तरह आ जाएगी 0.85 एफ सी प्राइम ए टाइम्स बी, ए इज द कंप्रेशन ब्लॉक डेप्थ एंड बी इज द वर्थ ऑफ साइड ऑफ द कॉलम परपेंडिकुलर टू दिस, ये इसका बी है, B will be this, this is B, and this is A, ये इसका जो area है, this area is in compression, समझ गए आप, तो इसका ये जो साइज है ये ए है और ये साइज इसका बी है, दिस इज 0.85 सी प्राइम ए बी, ठीक है जी, और ए एस वन जो आपका सी एस है सी एस, दिस इज इन कंप्रेशन एंड दिस इज इन टेंशन, सो यू विल राइट दिस सी एस इक्वल टू ए एस वन एफ एस वन, ये जो मेरा कंप्रेशन में, और टी नीचे जो है ये ए एस टू एफ एस टू टेंशन में है, तो फाइनली यू विल हैव दिस इक्वेशन 5.85 सी प्राइम ए बी plus A is FS1 minus FS2 is equal to PU or must be greater than equal to. So, 5PN जो है, ये कम से कम PU के बराबर होना चाहिए. But FS1 and FS2 will yield or not, I don't know. मुझे कुछ पता नहीं. FS1 तो compression side पे है. बिल्कुल अगर हम सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल से मालूम करें और हम करेंगे इसका और सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल्स हम किसी एस वन एस टू को मालूम कर सकते हैं तो फिर हमें एफ एस वन एफ एस टू को मालूम कर लेंगे और एफ एस वन एफ एस टू की वैल्यू जो भी आ जाए मतलब आई एम सॉरी यानी एफ वाई से अगर ज्यादा भी आ जाए तो हम एफ वाई इस्तेमाल करते हैं अगर ये वैल्यू एफ वाई से भी क्योंकि एफ वाई से ज्यादा तो इस्तेमाल करें अलाउड ही नहीं तो अगर एफ एस वन इक्वेशन से ज्यादा आ गया तो हम एफआई के बराबर लेंगे तो एफएस1 में एक्चुअल स्ट्रेस आपका एफआई से ज्यादा है और हम उसको एफआई लेंगे तो आपके पास सी बार बढ़ जाएंगे नंबर ऑफ सी बार बढ़ जाएंगे आपके पास और अगर एफआई एफआई तो मतलब अगर हम ग्रेड 60 ग्रेड 40 का सी इस्तेमाल कर रहे हैं अब इस स्टेट ऑफ स्ट्रेस के मुताबिक मुझे मेरे पास एफएस1 100 आ रहा है 100 तो है ही तो कैसे 100 होगा तो मैं उसमें इक्वेशन में 40 डालूंगा या 60 डालूंगा जब उसको मैं इक्वेशन में 40 60 डालूंगा तो मेरे पास एएस बढ़ जाएगा क्योंकि टोटल मेरे पास फोर्स जो है वो ए एस एफ वाई के बराबर तो ए एस बढ़ जाएगा ठीक है अभी आप देख लेंगे इसको आस्ता आस्ता
समझ जाएंगे। ये तो एक इक्वेशन है। सेकंड इक्वेशन मेरे पास mn से आएगा, नॉमिनल कैपेसिटी बाय टेकिंग मूवमेंट अबाउट सेंट्रोइड। अच्छा, अब इस पर मैं बेंडिंग मोमेंट, अगर आपको याद हो, हम कपल का बेंडिंग मोमेंट दे देते हैं, हमारे पास एक इवेंट आ जाए, अगर हम सेंट्रोइड का बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू बीम के केस में लेंगे ना, तो हमारे पास कंप्रेशन और टेंशन दोनों आ जाएंगे, समझ रहे हैं? लेकिन उसमें हमें फायदा नहीं, क्योंकि हमने स्टील मालूम करना टेंशन वाला। अब इधर जो है, अगर मैं ये करूंगा, अगर मैं सेंट्रोइड की बजाय नीचे टेंशन पे बेंडिंग मोमेंट दूंगा, तो मेरे पास एक टर्म जीरो हो जाएगा, जबकि मुझे कंप्रेशन में भी रिइंफोर्समेंट पास करनी है, तो वजह से कि मैं अपना सेंट्रोइड बीम की तरह बेंडिंग मोमेंट इधर ले लूं, मैं बिल्कुल सेंट्रोइड खेलूंगा, एक सेंट्रोइड, तो मैं सेंट्रोइड की बेंडिंग मोमेंट दूंगा, तो उससे मेरे पास बी स्क्वायर आ जाएगी, सी सी का ये डिस्टेंस जो कि इसके सेंट्रोइड पर है, इन्फोर्समेंट है, ये d प्राइम पे पड़ा हुआ है, तो ये होगा h by 2 minus d प्राइम, और t क्या होगा, अगर ये भी d प्राइम है, तो फिर t into h by 2 minus d प्राइम, ये ऐसे हो जाए, h by 2 minus cc, h by 2 minus a by 2, plus cs is h by 2 minus d प्राइम, plus t h by 2 minus d प्राइम, समझ रहे हैं? अब इसको फर्दर सिंपलीफाई करते हैं, So it will be like this. Phi mn will be phi cc h by 2 minus a by 2. Cs is this h by 2 minus d prime. So this may ye cheez hum common nikal sakte hain, h by 2 minus d prime. Correct? H by 2 minus d prime agar isme se common hum nikal de, aur ye cc jo hai asal mein asfs1 hai. Aur t jo hai asfs2 hai. Samajh rahe hain aap? Aur agar as1 as2 ke barabar ho, yani dono side pe maine barabar reinforcement dala ho, to as1 as2 ke barabar ho jayega. तो भी इसमें से कॉमन निकल आएगा, तो ए एस और एच बाई टू माइनस डी इसमें से कॉमन निकल आएगा, और एफ एस वन प्लस एस टू, तो दिस विल बी द सेकंड इक्वेशन। फाई एम एन इज इक्वल टू, ये दोनों इक्वेशन आप जरा लिख लें, ये दोनों इक्वेशन आप लिख लें, क्या चीज डायरेक्शन ऑफ द बेंडिंग मोमेंट एग्जैक्टली होंगे, ये ग्रेविटी लोड में तो ठीक है, लेकिन आपकी लोडिंग में बिल्कुल रिवर्स हो जाता है, बिल्डिंग ऐसे मूव कर रहा है ना, ये इन साइड, अगर इसमें फुल एक्सियल कोई अर्थक्वेक लोड ना हो तो फिर आपके पास ठीक है, लेकिन ये आप इस तरह नहीं होता, और फिर इसका सेंट्रोइड जो शिफ्ट हो जाएगा, अगर आप रिइंफोर्समेंट अनइक्वल डालेंगे तो सेंट्रोइड शिफ्ट हो जाएगा, आपके रेजिस्टेंस सेंट्रोइड विल शिफ्ट फ्रॉम बेंडिंग मोमेंट रिइंफोर्समेंट, बेंडिंग मोमेंट और एक्सियल लोड के जो रिलेटिव मैग्नीट्यूड थे वो जो भी हो, विल ऑलवेज प्लेस डिस्ट्रीब्यूटेड रिइंफोर्समेंट, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड रिइंफोर्समेंट, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड, ठीक है? दिस इज इक्वेशन नंबर 1, यू कैन आल्सो राइट इक्वेशन नंबर 2 लाइक दिस, बस ये दोनों इक्वेशन इधर एक साइड पे हैं, ये दो इक्वेशन जो है ये आप याद रखें, और नेक्स्ट क्लास से पहले पर जरा इस पे आप सोचें कि हाउ कैन वी डिजाइन यूनिएक्सियली लोडेड कॉलम्स यूजिंग द कंसेप्ट ऑफ बीम डिजाइन, हम कैसे कर सकते हैं, बीम डिजाइन का जो कंसेप्ट है उसको इस्तेमाल करते हुए हम कैसे इस कॉलम को डिजाइन करें, और इसमें बात याद रखें FS1 और FS2 की वैल्यूज हमेशा यील्ड से कम होनी चाहिए, ठीक है? अच्छा, ये दो
हमारे पास इस वक्त दो लेयर्स ऑफ रिइंफोर्समेंट है, अगर हमारे पास तीन लेयर्स ऑफ रिइंफोर्समेंट हो तो फिर क्वेश्चन में कम का क्या प्रॉब्लम है, अगर चार लेयर्स ऑफ रिइंफोर्समेंट हो तो फिर कम का क्या प्रॉब्लम है। सर अगर थर्ड को हमको उसका मेट नहीं होगा, लेकिन एक लोड में आएगा, पीएन में आएगा, पीएन में आ जाएगा और इसमें नहीं आएगा। पीएन में अगर हमारे पास इधर दो बार्स पड़े हुए हैं और इधर हो तो ये टेंशन में होगा, ये माइनस होगा, ठीक है, लेकिन इसका डिस्टेंस जो है कंट्रैक्ट से बिल्कुल जीरो है, इसका पेंडिंग में टर्म में इजाफा नहीं है। अगर हमारे पास दो रोज इधर हो, एक इधर हो दो बार और दो बार इधर हो, तो ये दोनों बार दोनों इसमें आ जाएंगे, पेंडिंग में भी आएंगे और बिलिट दिस टर्म विल चेंज, दिस टर्म विल डिपेंड ऑन द नंबर ऑफ रोज प्रोवाइडेड इन द कॉलम। दिस इज इनफ फॉर टुडे, नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह फिर इसको कंटिन्यू करेंगे। इस पर आप सोचें कि इन कॉलम, इस कॉलम को हम कैसे डिजाइन कर सकते हैं यूजिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ पी। अटेंडेंस ले ले एक प्लीज।